नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन मेडिसिन रिव्यू चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको डिफेड्रिल कफ सिरप के बारे में बताऊंगा। दोस्तों ये जो डिफेड्रिल कफ सिरप मार्केट में आता है ये एमिनो कंपनी का आता है। दोस्तों एमिनो हेल्थ केयर, ये 100 ml के बॉटल पैक में आता है। दोस्तों ये जो 100 ml का बॉटल पैक मार्केट में आता है उसकी कीमत है 57 रुपीज़ एंड 80 पैसा, 57 रुपये और 80 पैसे। तो दोस्तों पूरी जानकारी लेंगे। ये जो डिफेड्रिल कफ सिरप मार्केट में आता है ये क्या चीज़ के लिए चलता है, इसके यूजेस, इफेक्ट एंड साइड इफेक्ट पूरी जानकारी लेंगे। सबसे पहले दोस्तों इट इज़ अ प्रिस्क्रिप्शन आइटम, ये डॉक्टर के सलाह के अनुसार डॉक्टर के चिट्ठी पे लेना है। दोस्तों ये आपके नज़दीकी केमिस्ट की दुकान में, मेडिकल स्टोर में आपको मिल जाएगा। सबसे पहले इसके यूजेस के बारे में देखेंगे, क्या चीज़ के लिए चलता है। इट इज़ अ यूजफुल इन अ कफ। दोस्तों आपको खांसी की तकलीफ है, खांसी से जुड़ी और कुछ भी तकलीफ है, सर्दी है, गले में खराश है, बार बार खांसी हो रही है, खांसी से छुटकारा नहीं पा रहा है, खांसी से बहुत परेशान हैं आप, तो आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार ये दवा ले सकते हैं। दोस्तों जो खांसी की तकलीफ है उससे छुटकारा पाना बेहद ज़रूरी होता है, तो उसके लिए दवा बनाई गई है। आपकी जो खांसी है उससे आपको ये छुटकारा देगी। दोस्तों बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन है। दोस्तों डॉक्टर के सलाह के अनुसार लेना चाहिए। तो दोस्तों ये जो डिफेड्रिल कफ सिरप मार्केट में आता है इसके कंटेंट के बारे में देखेंगे, क्या कंटेंट इसके अंदर कंपोनेंट डाले हैं, यानी इसके इंग्रेडिएंट क्या है। दोस्तों इसमें डाइफेनारामाइन हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट एंड मेंथॉल। दोस्तों 4 कंटेंट कंपनी ने डाले इसमें। बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन है दोस्तों, जो खांसी है आपकी उससे छुटकारा पाने के लिए बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन है। दोस्तों इसके साइड इफेक्ट के बारे में देखेंगे, क्या दुष्परिणाम आपको हो सकते हैं। पेट में गड़बड़ हो सकती है दोस्तों, मलमल हो सकती है या फिर उल्टी जैसा हो सकता है, और भी कुछ साइड इफेक्ट आपको नज़र आते हैं तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से मुलाकात कर सकते हैं, उनकी सलाह ले सकते हैं। दोस्तों बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन है खांसी से छुटकारा पाने के लिए। डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसको यूज कीजिए। दोस्तों ऐसे आने वाले बहुत से प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको जानकारी देते रहूँगा, इसलिए आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Please subscribe my channel. Thank you for watching my video.